साढ़े तीन लाख रुपए। इसके सर 7 लाख रुपए डिमांड रखी। इसकी 12.5 लाख रुपए डिमांड तो 7.5 की है हमारी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام علیکم ویورس سب سے پہلے ایڈ کرتے ہیں سوزوکی خیبر 1991 کا یہ ماڈل ہے سب سے پہلے اس کی ویل دیکھ لیتے ہیں ویل دیکھیں چاروں ویل اس کے نئے الارائے موجود ہیں ویلوں میں اور نیولی شاور یہ گاڑی ہے پوری گاڑی ڈینٹ پینٹ ہوئی ہوئی ہے اندر سے بھی باہر سے بھی پچھلا ویل اس کا اسی کنڈیشن آپ دیکھ لیں اچھا بیک سائڈ سے آپ اس کی لک دیکھ لیں اچھا نمبر پلیٹ اس میں ڈپلیکیٹ لگی ہوئی ہے باقی آنر کے مطابق ان کے پاس نمبر پلیٹ رکھی ہوئی ہے جو گاڑی بیچتے وقت وہ نمبر پلیٹ دے دیں گے لیفٹ سائڈ کا فرنٹ ڈور ہے یہ دیکھیں ویورس یہ بھی کلیئر ہے گتے وغیرہ صاف ستھرا ہیں نیولی شاور گاڑی ہے تو کوئی زنگ وغیرہ پلس موجود نہیں ہے سیٹیں بھی اندر کی نہیں ہے باقی ہم رائٹ سائڈ سے آپ کو انٹرویو اس کا چیک کرائیں گے جب رائٹ سائڈ کا گیٹ کھل کے آپ کو دکھائیں گے سب سے پہلے یہ لیفٹ سائڈ کا بھی ڈور دیکھ لیں لیفٹ سائڈ کا پچھلا ڈور ہے اس کی آپ کنڈیشن دیکھ لیں سیٹوں کی کنڈیشن دیکھ لیں سیٹیں بھی سب اندر کی نہیں ہے پلاسٹک بھی ابھی اتری نہیں ہے سیٹوں کی باقی رائٹ سائڈ کی طرف چلتے ہیں رائٹ سائڈ کی سے کنڈیشن دیکھ لیتے ہیں گاڑی اور اوور آل کوئی سکریچ گاڑی پہ نہیں ہے کیونکہ گاڑی بالکل شاور ہوئی ہے اور نئی ڈینٹ پینٹ ہے گاڑی کا پچھلے ویل کی کنڈیشن دیکھ لیں رائٹ سائڈ کا پچھلا ویل ہے چاروں ویل اچھی کنڈیشن کے اندر ہے اور یہ رائٹ سائڈ کا پچھلا گیٹ ہے اس کو کھولتے ہیں اور اس یہیں سے انٹریس کا چیک کر لیتے ہیں بس یہ گیٹ بھی اس کا کلیئر ہے انٹری کی طرف چلتے ہیں یہ دیکھیں بس صاف ستھری اس کی سیٹیں اور یہ آپ ڈیش بورڈ کی کنڈیشن بھی دیکھ سکتے ہیں روف اس کے دیکھ لیں روف بھی اس کی کلیئر ہے اس کے آپ ڈرائیونگ سائڈ کا ڈور دیکھ لیتے ہیں یہ سب کو اسٹیئرنگ ویل وغیرہ اور ڈیش بورڈ بھی چیک کرا لیتے ہیں یہ دیکھیں بس یہ ڈرائیونگ سائڈ کا گیٹ ہے یہ بھی بالکل کلیئر ہے اور ڈیش بورڈ کی آپ کنڈیشن دیکھ لیتے ہیں یہ ٹو اسپوک اسٹیئرنگ ویل ہے خیبر کا اپنا اوریجنل اور یہ اس کی سیٹ ہے فرنٹ سیٹ ہے صاف ستھری باقی انجن روم کی طرف چلتے ہیں انجن روم اس کا چیک کر لیتے ہیں آنر کے مطابق انجن اس کا اپنا ہے اور اسے کوپے وغیرہ دیکھ لیں انجن روم اس کا بنا ہوا ہے سامنے تکلی بھی موجود ہے کوئی زنگ وغیرہ موجود نہیں ہے انجن میں باقی آنر کی طرف چلتے ہیں اور آنر سے اس کی ڈیٹیل لے لیتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام سر آپ کا نام علی کلزما بھائی صاحب گاڑی کون سی کون سا ماڈل ہے گاڑی خیبر ہے 91 کا ماڈل ہے جی جی اچھا جی جی بنی ہوئی شاور شاور ہے اندر سے بھی جی انجن روم میں سب بنا ہوا ہے جی اچھا انجن اس کا اپنا ہے انجن اپنا ہے اچھا گاڑی سی این جی پیٹرول دونوں ہے یا خالی پیٹرول پہ چلی ہے پیٹرول پہ خالی پیٹرول پہ چلی جی اچھا اے سی وغیرہ ورکنگ میں اس کا نہیں اے سی ورکنگ اے سی ورکنگ سامان بھی لگا ہوا ہے اس کا نہیں ٹھیک ہے گاڑی بتایا دو نمبر پلیٹ اس کی اوریجنل ہے جی اور نمبر پلیٹ اوریجنل ہاں وہ رکھے ہوئے ہیں میرے پاس رکھے ہوئے ہیں رکھی ہوئی ہیں جی باقی ابھی ڈپلیکیٹ لگی ہے جی ٹھیک ہے کلیئر ہے اس کا کلیئر ہے اوکے اور ٹیکس کتنا پیڈ ہے اس کا ٹیکس بارگنی ٹیکس 2000 اچھا وہ آپ پے کر کے دیں گے وہ آپ پے کر کے دیں گے ہاں ٹھیک ہے اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں مالک صاحب اس کی ساڑھے تین لاکھ روپے جی کمی پیشی ہے جی کریں گے کوئی آ گیا تو کر لیں گے ٹھیک ہے اچھا نمبر بتائیے ہمارے صاحب اپنا جی موبائل نمبر 0300 جی جی 41 جی جی 29 جی جی 549 علی زما علی زما جی ٹھیک ہے سر شکریہ تھینک یو ویلکم جی تو یہ ہے ہونڈائی کی سینٹرو کلب پوری چینجنگ کنڈیشن کے اندر یہ گاڑی ہے سب سے پہلے انجن روم اس کا اوپن ہے تو انجن روم سے ہم دیکھ لیتے ہیں دیکھیں ویورس صاف ستھرا اس کے انجن روم میں کوپے وغیرہ صاف ستھرا ہیں بالکل اور انجن بھی اس کا اپنا ہے اس کے بعد اس کے لیفٹ سائڈ کی طرف چلتے ہیں لیفٹ سائڈ آپ دیکھ سکتے ہیں کلیئر ہے اور جینین کنڈیشن گاڑی ہے جینین اس کا پینٹ ہے ویل کی کنڈیشن نارمل ہے چاروں ویل نارمل کنڈیشن کے اندر ہے اور گاڑی اچھی ہے اور اسکریچ بھی بالکل مائنرس ہیں کوئی اتنے واضح نظر نہیں آ رہے اپنی جینین کلر کے اندر گاڑی یہی ہے اور اس کی مائلج بھی کم ہے باقی وہ انہیں ڈیٹیل دیں گے ابھی میں آپ کو اس کی روف بھی دکھا دیتا ہوں اوپر سے روف بھی اس کی کلیئر ہے یہ دیکھیں ویورس چلتے ہیں لیفٹ سائڈ کے ڈور کی طرف لیفٹ سائڈ کا ڈور کھول کے دیکھتے ہیں اس کے گتے وغیرہ چیک کرتے ہیں اندر سے بس گتے بھی اس کے صاف ستھرے ہیں اور پلیئر پہ بھی کوئی زنگ وغیرہ کوئی رسٹ وغیرہ موجود نہیں ہے لیفٹ سائڈ کا ڈور کھول لیتے ہیں پچھلا لیفٹ سائڈ کا ڈور ہے اس کی بھی آپ کنڈیشن دیکھ لیں صاف ستھرے سے گتے ہیں اور ربڑی پہ بھی جینی کنڈیشن لگی ہوئی ہیں
पिला वगैरह पे भी कोई जंग मौजूद नहीं है। इसके बाद राइट साइड की तरफ चलते हैं, बैक से आप देख लें, बैक से भी बिल्कुल क्लियर गाड़ी है, अच्छी और साफ सुथरी गाड़ी है। इसके आप टायर देखें, टायर मैंने आपको पहले ही बताया कि टायर चारों नॉर्मल कंडीशन के अंदर है। ये पिछला डोर देख लिया, यहीं से आप इंटरव्यू भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखें बस, बैक सीटें बिल्कुल साफ़ सुथरी हैं और इंटरव्यू भी इसका साफ़ सुथरा है। डैशबोर्ड वगैरह इसकी रूफ चेक करें, रूफ भी इसकी साफ़ है बिल्कुल। फ्रंट डोर की तरफ चलते हैं, यहाँ से स्टेयरिंग व्हील वगैरह और डैशबोर्ड की कंडीशन देख लेते हैं। थ्री स्पोक इसका स्टेयरिंग व्हील है, डैशबोर्ड की कंडीशन देखें, डैशबोर्ड साफ़ सुथरी है, मैनुअल ट्रांसमिशन की गाड़ी है, फ्रंट सीटें भी इसके साफ़ सुथरी हैं। इंजन रूम आप चेक कर चुके हैं, बाकी ऑनर की तरफ चलते हैं और ऑनर से इसकी डिटेल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, गाड़ी के बारे में कौन सी गाड़ी, कौन सा मॉडल है? सर ये हुंडई सेंट्रो गाड़ी क्लब है, क्लब मॉडल है, 2004 का मॉडल है, 2004 का मॉडल है और ओरिजिनल हालत में गाड़ी है ये। 1,00,000 किलोमीटर अभी इसकी माइलेज है, ठीक है। इंजन इसका सील्ड है बिल्कुल, अभी तक अपना इंजन है, अपना इंजन है, ठीक है। और एसी भी बिल्कुल चिल है इसका, ठीक है। और फ्यूल में दोनों है, सीएनजी पेट्रोल दोनों है? नहीं, सीएनजी इसमें लगी नहीं आज तक, ओरिजिनल पेट्रोल पर ही चल रही है, ठीक है। अच्छा, ये आप बोले जेनिन गाड़ी पूरी कलर वगैरह में सब जेनिन है, बिल्कुल ओरिजिनल हालत में जनाब, ठीक है। कोई रस्ट नहीं है गाड़ी में, बिल्कुल साफ सुथरी हालत में, ठीक है। अच्छा ये बताएं कि गाड़ी की स्पेसिफिकेशन वगैरह क्लियर है इसका? बिल्कुल क्लियर है, 2022 तक टैक्स क्लियर है, ठीक है जी, रिटर्न फाइल है, ठीक है, हर चीज़ ओरिजिनल है। क्या डिमांड करना है इसके? सर 7,00,000 रुपये डिमांड रखें, 7,00,000 डिमांड कर रहे हैं, इसमें कमी पेशी है, बाकी जो होगी मौके पे वो कर लेंगे, जो कर लेंगे, ठीक है। टायर इसमें बिल्कुल नए डाले हैं अभी 5, अच्छा, बैटरी बिल्कुल नई डाली, मेंटेनेंस फ्री, अच्छा, और अगले दोनों एक्सल नए डाले, ठीक है, बाकी बिल्कुल घर की चली हुई गाड़ी है। यानी गाड़ी खरीदते वक्त आपको पैसे लगाने की जरूरत नहीं, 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 पूरा पाकिस्तान टूर करें इंशाल्लाह, बिल्कुल फिट गाड़ी, ठीक है, कोई किसी किस्म की जरूरत नहीं, ठीक है। नंबर बताइएगा अपना? 0315 जी जी 263 जी जी 7384 जी। नाम क्या सर आपका? मेरा नाम जहाँजेब है, ठीक है, जहाँजेब, शुक्रिया शुक्रिया, ओके, थैंक यू। रिवर्स ये हमें मेरी टोयोटा प्लाट्स, इसको ऐड कर लेते हैं, 2004 का ही मॉडल है और 8 की रजिस्ट्रेशन है। सबसे पहले फेंडर वगैरह चेक कर लें आप, अगला बम्पर हल्का सा स्पेस है इसके अंदर फेंडर में, बाकी लेफ्ट साइड आप देखें, लेफ्ट साइड से क्लियर है और ऑनर के मुताबिक गाड़ी ओरिजिनल कंडीशन के अंदर है। दो दरवाजे इसके टचअप है, एक ड्राइवर साइड का फ्रंट और लेफ्ट साइड का पिछला, ये डोर इसका टचअप है। अच्छा, सबसे पहले फ्रंट लेफ्ट डोर के खोल के देख लेते हैं, इसके गत्ते वगैरह चेक कर लेते हैं, गत्ते वगैरह देख लें आप, साफ सुथरे हैं, रबड़ी भी अच्छी कंडीशन के अंदर है, कोई जंग वगैरह मौजूद नहीं है पिलर पर और हल्के फुल्के माइनस किस्त कैश है जो वाजे नहीं है। बाकी लेफ्ट साइड का पिछला डोर है, ये टचअप है डोर, आप इसकी कंडीशन देख लें व्यूअर्स। अब राइट साइड की तरफ चलते हैं, राइट साइड से आपको इसका इंटरव्यू चेक कराएंगे। ये राइट साइड का बैक देख लें, क्लियर है, व्हीली कंडीशन चारों अच्छी कंडीशन के अंदर है और चारों में अलारम मौजूद है। ये देखें व्यूअर्स, इसका गत्ता क्लियर है। अच्छा, माथे के साथ ये थोड़ा ब्लर हो रहा है, कैमरा मेरा ब्लर हो गया था, सन जो सनशाइन पड़ी है इसके ऊपर, इस वजह से ये कैमरा ब्लर हो गया था। या बाकी रूफ की कंडीशन देख लें, रूफ इसकी क्लियर है। फ्रंट डोर की तरफ चलते हैं, राइट का फ्रंट डोर है, यहीं से डैशबोर्ड वगैरह भी चेक कर लेते हैं। ये फ्रंट डोर आप देख लें, ये भी क्लियर है, अच्छी कंडीशन के अंदर है। स्टीयरिंग व्हील देख लें, 3-spoke स्टीयरिंग व्हील है और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में गाड़ी है। फ्रंट की सीटें भी क्लियर है। बाकी इंजन रूम की तरफ चलते हैं, इसके बाद इंजन रूम की कंडीशन चेक कर लेते हैं। ऑनर के मुताबिक इंजन इसका अपना है और साफ़ सुथरा है, कुप्पे वगैरह देख लें आप, बिल्कुल साफ़ सुथरे कुछ से कुप्पे हैं और बॉडी वगैरह में भी कोई जंग मौजूद नहीं है। बाकी ऑनर की तरफ चलते हैं और ऑनर से इसकी डिटेल ले लेते हैं। वालेकुम अस्सलाम। भाई कौन सी गाड़ी, कौन सा मॉडल है बताइएगा? ये प्लाट है, 2004 मॉडल है, 2008 की रजिस्टर्ड है, ठीक है। गाड़ी कोई जेनुइन कंडीशन अंदर है या ये शावर्ड शावर्ड? इसके दो पीस टचअप हैं। दो पीस, कौन से फेंडर, आगे फेंडर? नहीं, एक ये दरवाज़ा, एक पीछे का दरवाज़ा, दो दरवाजे टचअप है जी, ठीक है। अच्छा, गाड़ी इंजन वगैरह बताएंगे, इंजन इसका ओके? अल्हम्दुलिल्लाह 100% अपना इंजन है, शाकर वगैरह, जंपर शाकर वगैरह सब कुछ ओके है, ठीक है। सीपीसी क्लियर है इसकी? अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ क्लियर है, थर्ड डाउन आ रहा है और टैक्सी पेड है, नंबर प्लेट पेड है, पेड है। अच्छा, सीएनजी वगैरह? सीएनजी जब शुरू शुरू में आई थी गाड़ी, जब आई थी तो लगी थी, लेकिन अब पेट्रोल पे ही है, ठीक है। अच्छा, क्या डिमांड करना था इसकी?
इसकी 12.5 लाख रुपए 12.5 लाख रुपए और जो अच्छी ऑफर आएगी वो देख लेंगे। ठीक है सर, नंबर क्या आपका? 0320 जी 320 जी 9941। ठीक है, आफ्ताब मैम जी। ठीक है, शुक्रिया सर, थैंक यू। दोस्तों ये है कोरियर 2012, इसको ऐड कर लेते हैं। सबसे पहले इंजन रूम ओपन है, तो इंजन रूम से इसी कंडीशन देख लेते हैं। अच्छा, कुप्पे वगैरह साफ़ सुथरे हैं। अच्छा, साइडों में देखें तो हल्का फुल्का रस्ट है इसके अंदर, डस्ट भी हुई हुई है लेकिन थोड़ा बहुत रस्ट भी है। बाकी फ्रंट पट्टी आप देख लें, स्टिकर वगैरह लगा हुआ है, तो का गाड़ी कोई मेजर एक्सीडेंट नहीं है। बाकी आप व्हील कंडीशन देखें, व्हील इसके नॉर्मल है और चारों टायरों में इसके व्हील के मौजूद हैं। लेफ्ट साइड देखें, लेफ्ट साइड बिल्कुल क्लियर है, हल्के फुल्के स्क्रैच है, माइनर से वाजे नहीं हो रहे। इसके पिछले व्हील कंडीशन देखें, पिछला व्हील भी नॉर्मल कंडीशन अंदर है। ये इसकी बैक साइड की लुक है, कोरियर 2012। इस पर से इसकी रूफ देखें आप, रूफ इसकी बिल्कुल क्लियर है, साफ़ सुथरी है। बाकी चलते हैं, पिछले गेट है लेफ्ट साइड का, इसको ओपन करके देख लेते हैं। ये देखें बस गत्ते वगैरह साफ़ सुथरे हैं और पिलर वगैरह भी कोई जंग मौजूद नहीं है। अच्छा, जेन्युइन कंडीशन के अंदर ही गाड़ी है, सिर्फ फ्रंट साइड इसका ऑनर के मुताबिक थोड़ा टचअप है, बाकी पूरी जेन्युइन कलर के अंदर ही गाड़ी है, अंदर से बाहर से भी, और इंजन रूम भी इसका जेन्युइन है, अपने इंजन के अंदर ही गाड़ी है। राइट साइड का पिछला व्हील, चारों व्हील नॉर्मल कंडीशन में, कोई अच्छी कंडीशन नहीं है, मतलब नॉर्मल में है। इसका पिछला गेट है, ये आप देख लें क्लियर है, यहीं से इंटरेस्ट चेक कर लेते हैं। सीटें वगैरह साफ़ सुथरी हैं और ट्रंक स्पेस आप देख लें, हैचबैक की गाड़ी है तो छोटा ट्रंक स्पेस है। बाकी डैशबोर्ड की कंडीशन देखें, हम रूफ भी आपको दिखा देते हैं। ये देखें रूफ बिल्कुल क्लियर है, कोई निशाना वगैरह रूफ में मौजूद नहीं है और कहीं से भी फटी हुई नहीं है। बाकी फ्रंट गेट है, ड्राइविंग गेट, इसकी कंडीशन आप देख लें। स्टीयरिंग व्हील पे स्टीयरिंग कवर ही मौजूद है, डैशबोर्ड पर भी डैशबोर्ड कवर मौजूद है, डैशबोर्ड भी क्लियर है, सीटें भी साफ़ सुथरी है फ्रंट साइड की। बाकी इंजन आप देख चुके हैं, ओनर से मिलते हैं और इसकी डिटेल ले लेते हैं। अस्सलाम सर, आपका नाम? अहमद अली। अहमद भाई, गाड़ी कौन सा मॉडल है? ये 12 मॉडल है। 12 मॉडल है, गाड़ी पूरी ओरिजिनल है, शावर हुई है? थोड़ा आगे से शावर है। शावर है, बाकी पूरी शावर नहीं है? नहीं, पूरी शावर कच्चा वगैरह है। अंदर से जेनुइन है? अंदर से जेनुइन है। इंजन में सर जेनुइन है या इंजन में भी कलर हुआ है? नहीं, इंजन में जेनुइन है। इंजन इसका अपना है? इंजन अपना है। ठीक है, सीपीएस वगैरह क्लियर है? हर चीज टैक्स सीपीएस वगैरह, हां पूरा पेड है, फर्स्ट ऑनर है। अच्छा, इसके नंबर प्लेट तो ओरिजिनल है? ओरिजिनल है। सर ये डिमांड तो 7.5 की है हमारी, बस कोई हो जाएगी। 0333 75 33 699। ठीक है सर, अहमद नाम जी सर। ठीक है, शुक्रिया सर, थैंक यू सर।